क्या आपको पता है रात में ही हमारा क्यों खांसी बढ़ जाती है? तो देखो, जब हम लेटते हैं ग्रेविटी के कारण हमारे गला में बलगम जम जाते हैं, जिससे जलन होती है और उससे खांसी शुरू हो जाती है। और दूसरा एसिड रिफ्लेक्स रात में बार बार हो सकती है। लेटने से हमारे पेट का एसिड ऊपर की तरफ बढ़ने लगते हैं और जिससे हमारा गले में जलन होती है और फिर जनरेटर स्टार्ट। और तीसरी बात, नींद के दौरान हमारे खांसी को दबाने की ताकत शरीर में कम होती है। बस लास्ट में और एक रीजन है, खिड़की से सूखी हवा हमारे मुंह से अंदर जाकर गले में जलन पैदा करती है और इन्हीं सब बेहुदा कारणों की वजह से रात को खास के नींद की बाढ़ लग जाती है।